Be nice. Yeah, I can see. Good evening. So, well, I am being heard. Oops. I don't know what is the subtitle. I'm not Upurji. I'm Mukherjee. All right. So, I think we will just. And being Patna and Jamshedpur, I think you are more familiar with Mukherjee rather than Ukherjee, right? आप लोगों को जरूर मुखर्जी ज्यादा सुना होगा, वो अजीब. ओके, सो आर वी रेडी? पटना सहोदया, शैल वी स्टार्ट और शुड वी वेट? आई थिंक वी हैव अबाउट 1400 पार्टिसिपेंट्स ऑलरेडी. PSSC, आर वी रेडी टू स्टार्ट? Good evening, everybody. Yeah, nice to hear from all of you. I think we should start. Okay, I think I'm just going to, this is very distracting, so I'm just going to close the subtitles. That's so much better. Okay, let me start sharing my screen. Okay, I will share my name. I'll share it. Actually, the chat box is coming as very small. And so please do, excuse me if I'm not able to save it. It's right at the top right-hand corner in minuscule. I think the font is like probably 8 or 10. So I can see some names. This is something I wish I could. One second. Let me just check with more. No, it's nothing there. Annotate participants, stop video. All right. Okay, is my screen visible to you? And my name is there right on the screen. So people who were asking about my name, it is there on the screen. Ishita Mukherjee. Can you just show me? I do not know. Yeah, I can see just one line is coming up. So I can see yes. So since I'm audible as well as visible, we will start off with today's thing, which is art integration in mathematics. So it is, you can call it art and craft, they go hand in hand. So I hope इसमें आज हम आर्ट. ओके, आई वुड लाइक टू नो कि ऐसा कोई इधर है जिसको आर्ट पसंद नहीं है. एंड बाय आर्ट आई विल, मैं उसकी डेफिनेशन बाद में दूंगी, बट छोटे में मैं ये बोलना चाहती हूँ कि आर्ट डजंट मीन जस्ट ड्रॉइंग. It is fine arts as various things which I'll go into later. तो ऐसा कोई है? प्रीति मैम, गुड इवनिंग. एनीबडी हु डज नॉट लाइक आर्ट? आई डोंट थिंक ऐसा कोई है. बिंदु पाठक मैम, आप यस बोल रहे हैं. आपको आर्ट पसंद नहीं है या मैंने गलत सोचा कि आपको आर्ट पसंद है? चलिए आगे बढ़ते हैं. आई एम श्योर मैंने ही गलत समझा होगा. या आई कैन सी दैट पीपल आर सेइंग दे लाइक आर्ट. ओके, सो लेट्स स्टार्ट ऑफ.
at this thing. Can you see this? There are four pictures aapke screen mein. Can you see it? Yeah? Okay. Now I want you, please remember, I can see only one chat at a time, one response, aur wo kafi fatafat ja rahe hain. To aapko thoda sa ye dhyan mein rakhna hoga. What I want to know, ye jo charo design aapko dikh rahe hain, my first question, do you find any similarity? Yes or no? चार अलग अलग डिजाइन है. आपको ये बताना है, इज देयर एनी सिमिलैरिटी? सिर्फ यस या नो में आंसर देना है. आई कैन सी यस. ऑल राइट. एंड समबडी हैड मेंशन्ड दे आर पैटर्न्स. यस करेक्ट, दे आर पैटर्न्स. बट माय क्वेश्चन इज कि ये पैटर्न्स में आपको कहीं सिमिलैरिटी दिख रहा है? एंड आई थिंक पीपल आर सेइंग yes. Am I correct? Now comes my next question. ये similarity कहाँ पे लग रहा है आपको? क्या चीज जो आपको similar लग रहा है? Just one word या one sentence में. Shapes, all right. Somebody, all are polygons, okay. Triangles, pattern. पैटर्न तो बहुत किस्म के हो सकते हैं राजिया मैम. तो किस टाइप के आपको पैटर्न लग रहे? ज्योमेट्रिक, वेरी गुड. ऑल राइट. हॉरिजॉन्टल है. ऑल पैटर्न्स आर इन द सेम डायरेक्शन. दैट्स अ न्यू वन. वेरी गुड शिवा मैम. ऑल राइट. प्लेन. सो कैन आई से दैट बेसिकली आपको ये जो लग रहे हैं दे आर बेस्ड ऑन ज्योमेट्री. अगर मैं मोटा मोटा कहूं तो that they are very geometrical, these shapes. Will you agree to that? I can see yes coming up. All right. Okay, fine. अब देखिए, now comes the magic. ये जो मैंने चार लिए हैं design, अब देखिए ये कहाँ के हैं. The first one, 1, 2, 3, 4 number likha hua hai. It is African art. The second one, and since this is Patna, Odisha, bahut paas hai. The lady teachers here, kya aap is design ko jaanti hai? Sari fabric wagaira mein aapne dekhe honge. Hum isko hamari इंडियन नाम से जानते हैं. कोई बता सकता है मुझे संबलपुर? और ये संबलपुरी है, बट इसका एक स्पेशल नाम है. आप डिजाइन को गौर कीजिए. कोई खेल का याद नाम याद आ रहा है? नहीं, दिस इज नॉट एग्जैक्टली बॉम्काई. मैं बता देती हूँ, आपने सुना होगा पासापल्ली. याद है पासा खेल, महाभारत का पासा गेम, पासापल्ली. ये डिजाइन को कहते हैं, इस वाला जो एशियन, मैंने एशियन लिखा है बिकॉज इंडिया इज इन एशिया. उस हिसाब से आई एम लुकिंग एट कॉन्टिनेंट्स. ऑलराइट. तो ये हमारे ही देश का है. इंडियन फैब्रिक में, हम ओडिशा के फैब्रिक में देखते हैं ऐसे पासापल्ली. एंड आई एम श्योर बहुत में ऐसे टाइप स्क्वायर्स, ट्राइंगल्स हम देखेंगे. थर्ड वाला आप देखिए, इट्स अ हवाईयन डिजाइन, which is where I'm talking about the continent of America. And the last one is Greek art, which is Europe. So, aap dekhiye, maine char design liye. And these are basically fabric designs. And they are, you could say, folk or tribal art. Aur hum kya dekh rahe hain? Duniya mein koi bhi continent mein, maine aise hi utha liya, Africa, Asia, America, Europe, and we see that there is some similarity and how the shapes we find geometrical. So, kya aap agree karenge ki maths art mein basta hai ya maths mein art hai, vice versa? Will you agree with this statement?
Yeah, I can see yeses coming up. So, in that case, would you agree with this next slide? Mathematics knows no races or geographic boundaries. For mathematics, the cultural world is one country. मैथमेटिक्स का जो भाषा है वो सब जगह एक है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं हो सकता है. डू यू अग्री विद दिस, यस और नो? देयर आई कैन सी. शुचि पांडे मैम, आपने क्या पहले भी अटेंड किया है? बिकॉज आपका नाम मुझे जाना पहचाना लग रहा है. पता नहीं, बट आई थिंक मैंने ये नाम पहले देखा हुआ है. आहा, थैंक यू. ऑल राइट, तो आगे बढ़ते हैं. सो ऑल ऑफ अस हियर अग्री कि मैथमेटिक्स में, एंड व्हाई इज दिस दैट वी डू नॉट हैव ज्योग्राफिक बाउंड्रीज मैथमेटिक्स? बिकॉज हमारा जो कल्चर, एंड कल्चर क्या होता है? कल्चर जो हमारी संस्कृति, हमारी आर्ट वगैरह होता है, ये मैथमेटिक्स में जो बसा हुआ है ये दुनिया भर में सेम है. सो लेट्स सी. और जो मैं मैथ्स में जल्दी जाना चाहूंगी, बट छोटा वाई आजकल जो हम ये मैथमेटिकल इंटीग्रेशन, आर्ट इंटीग्रेशन की बात करते हैं, नॉट जस्ट मैथ्स, इन ऑल सब्जेक्ट्स, ये जरूरी क्यों है? सो वेरी क्विकली आई हैव जस्ट पुट थ्री टू थ्री पॉइंट्स. सो आई एम हियर स्पीकिंग अबाउट व्हाट इज आर्ट इंटीग्रेशन. आर्ट इंटीग्रेशन इज an approach to teaching in which students construct and demonstrate understanding through an art form. And ये याद आगे मुझे याद है, मैंने आपको बोला है कि when we talk about art form, इसका मतलब यही नहीं कि सिर्फ drawing है. हाँ, ये drawing या pictures, ये of course I will be using more of that visual जो drawing, because it is easier for me online. अब इधर तो हम थिएटर या डांस फॉर्म वगैरह कर नहीं सकते, कर भी सकते हैं तो मुश्किल है, बट बेसिकली इट मीन्स वेरियस काइंड ऑफ आर्ट फॉर्म्स. आई विल टुडे बी मेनली कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन विजुअल आर्ट फॉर्म, ड्रॉइंग, पिक्चर्स एंड ड्रॉइंग, वेयर स्टूडेंट्स एंगेज इन क्रिएटिव प्रोसेस विच कनेक्ट्स एन आर्ट फॉर्म इन अनदर सब्जेक्ट एरिया एंड मीट इवॉल्विंग ऑब्जेक्टिव्स इन बोथ. नाउ इसका मतलब, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. आप देखेंगे आर यू पीपल हैविंग एनी प्रॉब्लम सीइंग द स्क्रीन? ओके, फाइन, बिकॉज आई डोंट नो, माई लैपटॉप कंप्यूटर इज शोइंग दैट यू नो टू मेनी विंडोज ओपन. सो वो मेरी आदत है. आई डोंट वॉन्ट टू स्टॉप दिस मिडवे. सो इफ यू पीपल आर फाइन, आई एम फाइन विथ इट. कमिंग बैक टू व्हाट आई वॉज सेइंग दैट आर्ट फॉर्म इन अनादर, आपका जो यू नो लॉट ऑफ पीपल, व्हेन ये जब फर्स्ट आर्ट इंटीग्रेशन आया, दे थॉट आर्ट इंटीग्रेशन मतलब किसी तरीके से आर्ट ड्रॉइंग वगैरह डाल दो. जो आई विल गिव यू एन एग्जाम्पल, दिस इज समथिंग विच हैपेंड विथ मी दैट वन. जब मैं शुरू शुरू की बात कर रही हूँ, लाइक अबाउट 2017-18, जब नया नया ये स्टार्ट हुआ था. सो वॉट इट हैपेंड, अ टीचर, नाउ दिस इज आई एम टॉकिंग अबाउट क्लास 10th की टीचर ने भेजा था. उनके बच्चों का काम था, काम उन्होंने भेजा था, ब्यूटिफुल काम. सो मुझे एक क्वेश्चन याद है जो मैं आपको बताती हूँ. 10th तक तो सभी ने मैथ्स पढ़ा हुआ है, सो यू विल नॉट अंडरस्टैंड कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री. तीन जगह थे और तीन जगह का मतलब ए से बी गए, बी से सी गए, तो टोटल डिस्टेंस, वो डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना था. तो जो क्वेश्चन था वो बच्चे ने खुद बनाया था. आई रिमेम्बर, आई थिंक कोई आंध्रा का कुछ था, उतना मुझे ये, बट आई थिंक इट वॉज अ फैमिली गोइंग टू टेम्पल, गए थे द टूरिस्ट स्पॉट्स.
Muted. Yeah. Am I audible now? Yeah, thank you so much. If anybody is playing, please don't play around with the mute button in the PSC office, because I don't know, it showed me that I had been muted. All right. Coming back to what I was saying, so basically wood drawing was not adding anything to the question. The question was about using application of distance formula. So wo chahe Andhra mein teen jagah ho, Calcutta mein teen jagah ho, Patna mein teen jagah ho, Chennai mein char jagah ho, koi fark nahi padta. All right, so it has to be something which adds to the subject that you are teaching, whether it is mathematics, science, or maybe political science. Okay, next thing, benefits of art integration. Why are we doing this? Iski zarurat kya hai? Zarurat ye hai ki inserting fine art into mathematics classes makes the learning experience more inwardly active and the subject matter more comprehensible. ये तो आगे चल के हम जब examples discuss करेंगे तो आपको वो दिखेगा. I mean, you can decide कि does it really make it more interesting or more accessible to children? Because one thing we cannot deny that there is definitely a certain math phobia. सिर्फ हमारे बच्चों में नहीं, एडल्ट में, एडल्ट्स में भी है. बहुत लोग, आई एम श्योर आप लोग खुद जानते हैं ऐसे लोगों को कि जो बोलते हैं अरे बाबा हाँ मैथ्स हमें पसंद नहीं है या हमें मैथ्स से डर लगता है. ये सारी बातें मैथ्स के बारे में ही सुना जाता है, कोई दूसरे सब्जेक्ट्स के बारे में ऐसे बात नहीं करता है. सो देयरफॉर मैथ्स में इट बिकम्स मोर इम्पेरेटिव कि हम लोग कोशिश करें कि ऐसे ऐसे चीज यूज करें कि बच्चे को ये इंटरेस्टिंग लगे और बच्चा खुद इसमें एक्टिविटी में पार्ट लेना चाहे. दिस कनेक्शन, व्हेन दिस कनेक्शन हैपेंस आर्ट एंड मैथ्स, दिस कनेक्शन इनेबल्स different views, approaches, views and approaches to knowledge, deepening and personalizing the learning experience. That is, hum experiential learning ki to bachcha khud jab create kar raha hai in various ways, wo uske liye ek experiences and the any kind of experiential learning jo hamare saath khud ko hota hai, that has a deeper impact on us. Moving forward. अभी मैं जाती हूँ जस्ट क्विकली जो मैंने बात आपसे कही थी दैट हिस्टोरिकली द फाइव मेन फाइन आर्ट्स आर क्या क्या है. पेंटिंग, स्कल्पचर, आर्किटेक्चर, म्यूजिक एंड पोएट्री. लेटर अदर आर्ट्स वर आल्सो इंक्लूडेड सच एज थिएटर एंड डांस. तो जब हम आर्ट इंटीग्रेशन के बारे में बात करते हैं, आप इसमें कुछ भी आप अगर चाहे अपने बच्चों से रोल प्ले करवा सकते हैं. आप कोई जैसे स्पेशली प्राइमरी क्लासेस में तो बहुत सारे ये राइम्स होते हैं ना अबाउट टेबल्स, अबाउट ऑल दीज, दैट इज आल्सो आर्ट इंटीग्रेशन. पेंटिंग वगैरह तो है ही है. सो ऑल यू कैन, आर्ट इंटीग्रेशन सिर्फ ड्राइंग पे नहीं रुक जाता है. You can use any of these kind जो आपको लगता है कि आपके students respond कर रहा है, आप उसी पे भेजिए. All right? So you are the best people to decide कि आपके बच्चे कौन सा चीज पसंद करते हैं and accordingly you can decide. So going to the next thing, fine art activities offer advantages related to the mathematical reasoning. Such as intrinsic motivation, visual imagination, reflection on how to generate creative ideas. So basically, क्या होता है? Our brain gets stimulated. हम जब कोई भी, आप सोचिए, any kind of art affects us. हम जब कोई गाना सुनते हैं, हमारे पसंदीदा गाना, right? हम relax हो जाते हैं या खुश हो जाते हैं. Various हमारे we, you know, it appeals to our emotions. A certain connection happens. All right. So therefore,
दैट इज द सेम थिंग हियर. अगर विजुअल इमेजिनेशन होता है, रिफ्लेक्शन होता है और हमारे आइडियाज क्रिएटिव बनते रहते हैं. स्टूडेंट्स एंजॉय पार्टिसिपेट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. स्टूडेंट्स एंजॉय पार्टिसिपेटिंग आर्टिस्टिक एक्टिविटीज इररिस्पेक्टिव ऑफ देयर एबिलिटीज. आप बताइए, गाना गाने का मजा आनंद लेने के लिए क्या जरूरी है आप ही लता मंगेशकर, आशा भोसले, अरिजीत सिंह जैसा गाना गाए? इज इट नेसेसरी? नहीं ना. आपको वो गाना गाने के लिए अपील, आप जब एक बहुत सुंदर सा कोई देखते हैं ड्राइंग वगैरह, हो सकता है कि आपसे मेरे तरह जैसे एक बिल्ली भी नहीं बन पाता अगर मैं फ्री हैंड ड्रॉ करूं, बट वो आपको एडमायर करने से, इंटरेस्ट करने से नहीं रोकता. सो इसीलिए व्हेन यू शो समथिंग, अरे मेरे बच्चों को ये गाना नहीं आता तो बच्चे एंजॉय नहीं करेंगे, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है. एंड द नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज, मैंने कोशिश की है ऐसे चीजें मैं आपको प्रेजेंट करूं जो हर बच्चा कर पाए. सो नाउ वी आर, एनी क्वेश्चंस अबाउट दिस पार्ट की व्हाई डू वी नीड आर्ट इंटीग्रेशन एंड व्हाट इज आर्ट इंटीग्रेशन? इट इज नॉट जस्ट ड्रॉइंग, दो मैं बार बार ये बोल रही हूँ बिकॉज दिस इज एन ऑनलाइन थिंग. आई एम गोइंग टू शो यू पिक्चर्स एंड स्टफ बिकॉज आई डोंट हैव अ चॉइस, बट इट कैन बी एनी थिंग. आप चाहे उनसे राइम्स करवाइए, गाना करवाइए, रोल प्ले करवाइए, कुछ भी करवाइए, एवरी थिंग इज अल्टीमेटली आर्ट इंटीग्रेशन. मूविंग फॉरवर्ड, आप थोड़ा ध्यान से इनको देखिए. Then I have questions for you. क्या देख रहे हैं? ये दो पेंटिंग है. All right. क्या दिख रहा है आपको? फर्स्ट वाले में क्या दिख रहा है? Can you see different kinds of lines? Yes, types of lines, right? ये आप पढ़ाते हैं ना बच्चों को? Do you have standing lines, sleeping lines, slanted lines, curved lines? ये सारे आपको इसी एक और see it is actually art. Okay, different kind of lines से. और मुझे एक बात बताइए, ये वाला drawing जो है, क्या आपको देख के ऐसा नहीं लगता कि ये तो हम भी कर सकते हैं? क्या आपको इस लग रहा है कि अरे बाबा, ये ड्रॉ करने के लिए तो हमें MF हुसैन बनना है या कुछ है? या आपको लग रहा है नहीं ऐसा हो सकता, इतना बढ़िया कलर कॉम्बिनेशन नहीं हो, बट डस इट लुक एक्सेसिबल टू यू कि ऐसा हम कर सकते हैं? क्या हमारे बच्चे ऐसा कर सकते हैं? अगर हम ये पिक्चर बना के अब उनको बताए कि आप कुछ बनाइए ड्राइंग जिसमें चार किस्म के लाइन हो, उसमें स्लांटिंग लाइन होना चाहिए, उसमें स्टैंडिंग लाइन होना चाहिए, स्लीपिंग होना चाहिए, कर्व लाइन होना चाहिए, डू यू थिंक द चिल्ड्रन विल अंडरस्टैंड एंड दे विल एंजॉय इट? दैट्स द मेन थिंग. माय क्वेश्चन इज, डू यू थिंक दे कैन डू एंड डू यू थिंक दे विल एंजॉय इट? Yes or no? Okay, I can see at least. So second one आप देखेंगे, first वाला था lines के बारे में, second one आपको दिख रहा है कि different shapes है. और again, my question to you is, ये अगर picture मैं देके आपको मैं paper दे देती हूँ, graph paper दे देती हूँ, कि क्या आप ये कर सकते हैं? क्या ये बहुत मुश्किल है या आप ये कर सकेंगे? बहुत कठिन है क्या ये? क्या हमारे क्लास 5 के बच्चे बना सकते हैं ट्रायंगल, सर्कल? और मैं जरूरी नहीं कह रही हूं कि यही बनाएं, आइडिया देने के लिए, बट क्या होगा, दे गेट टू नो शेप्स. यस, दैट्स इट. आपको अगर देख के लगे कि ये हमसे हो सकेगा,
नेचुरली डर वाली कोई बात ही नहीं है। कभी कभी सुंदर चीज देख के हम थोड़ा डर जाते हैं, भाई हाँ बहुत सुंदर तो है पर हमसे नहीं हो पाएगा। पर यहाँ देखिए, ऐसी चीज आप देखिए कि आपको लगेगा अरे ये तो हम भी कर सकते हैं, ये शेप वाला। अच्छा ट्रायंगल बनाना है बच्चे ने, और आप एज अ टीचर, आपको क्या हुआ, आपको लगा मेरा बच्चा ट्रायंगल तो पहचान गया, मेरा बच्चा सर्कल पहचान गया, मेरा बच्चा रेक्टेंगल पहचान गया। तो बच्चे को भी इंटरेस्ट आ रहा है, आपका भी काम करता है। रिमेम्बर वो वाला सेंटेंस जो मैंने बोला था कि दोनों सब्जेक्ट के ऑब्जेक्टिव, कि आपको अल्टीमेटली मैथ्स ही पढ़ाना है। आप आर्ट इंटीग्रेशन क्यों ला रहे हैं इसमें, इसलिए ला रहे हैं कि वो आप बच्चे को एक्सेसिबल और इंटरेस्टिंग बनाए, बच्चे को लगे कि हमको भी ये करना है। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए सिंपल ना। अब इसमें हम क्या बना सकते हैं क्वेश्चन, व्हाट इज द एरिया ऑफ दिस फिगर। मान लीजिए अगर हम ये हमें ग्रिड पेपर पे, ग्राफ पेपर पे बनाए, या आइसोमेट्रिक डॉट वाला जो ग्रिड पेपर, बच्चे कैलकुलेट कर लेंगे क्या। इसमें एक चीज देखिए, मैंने पेरीमीटर नहीं पूछ रही, मैं एरिया पूछ रही हूँ। निकाल भी दिया आप लोगों ने, दैट्स वेरी गुड। क्या मुझे कोई बता सकता है मैंने इसमें पेरीमीटर क्यों नहीं पूछा। पेरीमीटर में आप देखिए डायगोनल आ रहा है, तो डायगोनल जब आएगा उसको मेजर करना, फिर उसके लिए आपको स्केल वगैरह, और वो भी अप्रोक्सीमेशन। हम लोग सब जानते हैं कि अगर यूनिट स्क्वायर है तो यूनिट स्क्वायर अगर लेंगे, एरिया इज वेरी इजी। एक स्क्वायर का अगर यूनिट स्क्वायर है तो इट इज वन, और उसका एरिया ट्रायंगल का क्या होगा, हाफ। पर जब हम पेरीमीटर की बात करते हैं, ये डायगोनल बन जाता है √2, जो हमारे प्राइमरी क्लासेस के लिए करेक्ट नहीं है। तो अगर आपको पेरीमीटर सिखाना है, आई वुड से डोंट यूज ट्राइंगल जैसे ये वाला। मैं आपको दूसरे फिगर्स दिखाऊंगी जिसमें ऑफ कोर्स आप पेरीमीटर यूज कर सकते हैं। पहले बताइए ये बटरफ्लाई आपको क्यूट लगा, प्यारा लग रहा है, ढूंढ के निकाला है मैंने। ओके अच्छा इसमें आप बताइए कोई क्वेश्चन क्या बना सकते हैं। कैन वी मेक अ क्वेश्चन ऑन दिस, सम ऑफ एरिया सम बना सकते हैं, और कुछ डेफिनेटली, और बताइए क्या क्वेश्चन बना सकते हैं। मैंने भी बनाया है कुछ, तो कुछ मतलब एक बनाया है, उतना तो टाइम नहीं है तो मैं आपको वो दिखाऊंगी। बट उससे पहले मैं आपसे सुनना चाहती हूँ, किसी ने बताया कि सम बना सकते, एरिया व्हाट इज द टोटल एरिया जैसे प्रीवियस वाला था, और कुछ, हाँ नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स के कितने, रेक्टेंगल्स नहीं सॉरी, ये सारे स्क्वायर्स है, नंबर ऑफ स्क्वायर्स। या अब देखिए मेरा क्वेश्चन ये है, पसंद आया, डू यू लाइक इट। हमारे 4-5 के बच्चे कर लेंगे। आप देखिए 10 स्क्वायर है, पिंक 2 है। आप इससे आगे अगर हम क्रिएटिव बनते, क्या हम बच्चों को बोलते कि आप डिजाइन होमवर्क में दे सकते हैं कि आप ऐसे कोई स्क्वायर्स या ट्रायंगल्स जो आपकी मर्जी डिजाइन बना के लाओ, और उसको हम नेक्स्ट डे क्लास में एक दूसरे का ये करके एक्सचेंज करके हम फ्रैक्शन निकालेंगे या डेसिमल निकालेंगे, जो भी टॉपिक आप कर रहे हैं क्लास में। इज इट पॉसिबल, क्या ऐसा आप कर सकते हैं क्लास में, क्या ऐसा फिगर बनाना आसान होगा बच्चे अगर आप एक बार दिखा दें उनको। और क्या सबसे मेन इंटरेस्ट, मेन बात, क्या उनको इंटरेस्टिंग लगेगा, क्या वो खुशी खुशी ये होमवर्क करेंगे।
अमन सर ने थम्स अप दिखाया है, सो आई टेक इट. आई होप इवन अदर्स फाइंड इट वेरी इजी. दैट्स वंडरफुल टू हियर. बिंदु मैम इज ऑल्सो सेइंग दैट फाइन. सो लेट्स गो ऑन टू थोड़ा सा आगे. अब इसको देखिए, देखने में लगता है कितना कॉम्प्लेक्स है ना, पर आप सोचिए कौन कौन ये बना लेगा. ध्यान से देखिए, ये रहे मेरे क्वेश्चन. माय फर्स्ट क्वेश्चन इज, क्या आप बना लेंगे? विल यू बी एबल टू मेक दिस? इज इट डिफिकल्ट? आप देखिए, अगर हम ये येलो वाले को 1 स्क्वायर यूनिट समझ के चले, तो ये आपका 3/4 का ग्रिड है. हाँ, 3 × 4, ये तो मतलब आपके बन गए 12 स्क्वायर्स. ओके, 12 स्क्वायर में. और आप देखिए, सारा रेक्टिलिनियर एक्सेप्ट फॉर दैट रेड सर्कल, सारा का सारा रेक्टिलिनियर डिजाइन है. ओके, सो यस, सम पीपल आर सेइंग इट्स डिफिकल्ट, सम पीपल आर सेइंग इट्स इजी, बट माय वन क्वेश्चन, इवन फॉर पीपल हु आर सेइंग इट इज डिफिकल्ट, ओके, क्या आप नॉट, आई मीन गिवन अ चांस, क्या आप इसको ट्राई करना चाहेंगे कि बन सकता है या नहीं? क्योंकि आखिर आप अगर देखे है क्या, मुझे जो दिख रहा है मैं आपको बताती हूँ. मुझे दिख रहा है एक येलो स्क्वायर, एक ब्लैक स्क्वायर. एक येलो स्क्वायर में सर्कल बना हुआ है, फिर मुझे दो ब्लैक ट्रेपीजियम दिख रहे हैं, फिर एक व्हाइट ट्रेपीजियम दिख रहा है, एक पिंक स्क्वायर है, और मुझे चार ट्रायंगल दिख रहे हैं, दो येलो, एक ब्लू, एक ग्रीन. मेरे हिसाब से ये सारे ये, और अगर हम जिस स्केल यूज करके करें, देन आई डू नॉट थिंक इट वुड बी वेरी डिफिकल्ट, बट ऑफ कोर्स वी ऑल हैव आवर यू नो. और अगर आप ये कर सकते, डू यू थिंक स्टूडेंट्स कैन क्रिएट दिस ऑन ग्राफ पेपर? क्या लगता है आपको, बना लेंगे? मान लीजिए ये आपने ब्लैक बोर्ड पे रख दिया, स्क्रीन पे दिखा दिया, सामने है, क्या बच्चे कर लेंगे? उसके बाद कैन यू आस्क द वेरियस क्वेश्चन, जैसे अगर आपका मिडिल स्कूल में है, वैसे आई थिंक दिस इज प्राइमरी, इन दैट केस यू कैन से व्हाट इज द एरिया. वैसे एरिया तो आपके उससे ही निकल जाएगा, व्हाट इज द एरिया ऑफ द ब्लैक पोर्शन, व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ द ब्लैक पोर्शन ये पूरे पिक्चर में, व्हाट इज द एरिया ऑफ द पिंक पोर्शन. सो माई क्वेश्चन इज, वॉट ऑल वेज कैन यू यूज इट? आप एरिया निकाल सकते हैं, इसमें आप पेरीमीटर निकाल सकते हैं, इसमें आप पेरीमीटर निकाल सकते हैं, इसमें आप परसेंटेज निकाल सकते हैं, फ्रैक्शन निकाल सकते हैं, डेसिमल निकाल सकते हैं, जैसे आपकी टीचर के हिसाब से आपकी क्रिएटिविटी है कि आप ऐसे पिक्चर्स यूज करके क्या. एंड माइंड यू, ये सारे, ये थैंक गॉड फॉर गूगल बाबा. आप जस्ट लुक एट, यू नो, यू कैन से सर्च में दे दीजिए ज्योमेट्रिकल आर्ट या ज्योमेट्रिकल पेंटिंग, आपको हजारों मिल जाएंगे, बहुत से मिल जाएंगे. मूविंग ऑन, ये बताइए, चलिए वो जापानीज लेडी ना बनी, ये चिड़िया बन जाएगा? क्या बच्चे इनको बनाना पसंद करेंगे? आई एम ग्लैड यू थिंक सो. इसमें कैसे कैसे क्वेश्चन बना सकते हैं? आइडेंटिफिकेशन ऑफ शेप्स हो सकता है, ट्रायंगल है, आप देखिए एक पेंटागन भी हम बोल सकते हैं, ट्रेपीजियम तो है ही है, आइसोसेलेस ट्रेपीजियम एक्चुअली, डिपेंडिंग ऑन विच क्लास यू आर टीचिंग आप इनको यूज करते हैं.
इससे और थोड़ा सा डिफिकल्ट, बट सामने रखे तो कर सकते हैं, पर मुझे ये बहुत सुंदर लगा था इसलिए मैंने ली। ये कैसा है? किन किन को ये अच्छा लगा? किन किन को लगता है कि ये बना सकते हैं? आप देखिए, अगर ग्राफ पेपर है, क्या ये बनाना मुश्किल है? डू यू फाइंड मैथमेटिक्स इन इट? आई वुड सजेस्ट, अगर आपके पास अभी आप इस इनके स्क्रीन ग्रैब कर सकते हैं, एंड आप अपने बच्चों से करवा के देखिए। कुछ क्वेश्चन सोच लीजिए, आप जब वो स्क्रीन ग्रैब करके क्वेश्चन सोच लीजिए क्या करना चाहते हैं, बिकॉज आई डो नॉट नो आप लोग इतने सारे लोग कौन से क्लासेस पढ़ा रहे हो, आपके क्लास के मुताबिक से। और उसके बाद व्हाई डोंट यू आस्क द चिल्ड्रन कि वो डिजाइन ढूंढे। एंड और मैं आपको बताऊं, ये वाले डिजाइन मैंने किससे निकाले, आप सुन के हंसेंगे। आप लोगों ने क्रॉस स्टिच का तो नाम सुना होगा ना, क्रॉस स्टिच करते हैं लोग पैनल्स, क्रॉस स्टिच, ये क्रॉस स्टिच के डिजाइन है। क्रॉस स्टिच इज वेरी मैथमेटिकल, तो आप क्रॉस स्टिच डिजाइन में जाके अगर सर्च करें, आप देखेंगे आपको पूरा ग्राफ में बना हुआ इतने बढ़िया मिल जाएंगे आपको। मतलब आप सोचेंगे कि कौन सा छोड़ के कौन सा ले। यस एग्जैक्टली, क्रॉस स्टिच ऑन क्लॉथ, क्लोथ, टेबल क्लॉथ, कुशन कवर, कितने। एंड सी, क्रॉस स्टिच का जो कपड़ा होता है वो तो होता ही है लाइक अ ग्राफ पेपर ना, ग्रिड बना हुआ होता है। सो देयरफॉर आप पर सर्च में डाल दीजिए क्रॉस स्टिच डिजाइन, और ऐसे आपको कितने सुंदर सुंदर मिल जाएंगे। ऑलराइट, अभी तक हम रेक्टिलिनियर देख रहे थे, अब जाते हैं, हाउ डू यू लाइक दिस वन? पसंद आया? एक्चुअली यू नो व्हाट, दिस इज फिबोनाची सीरीज जो आई मीन वी आर हियर टॉकिंग अबाउट। अगर हम हायर मैथ्स में जाए उस हिसाब से, लाइक दिस इज फिबोनाची सीरीज से बना हुआ है। वी आर टॉकिंग अबाउट एन इरेशनल नंबर, द गोल्डन रेशियो फाई, PHI, फाई नॉट पाई, PHI। बट हम अगर हमारे मतलब प्राइमरी लेवल में भी देखें या मिडिल स्कूल लेवल में, आखिर है क्या? इट इज 1/4 ऑफ अ सर्कल ना, डिफरेंट सर्कल के जो रेडियस है एक बड़ा वाला उसका 1/4, 1/4। तो इसका अगर आप सोचिए, इधर जैसे मुझे दिख रहा है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो ऑलमोस्ट एक डॉट सा है, जो एलिफेंट का जो सूंड है, दैट ट्रंक, उसका एक छोटा सा, तो वो छोटे दोनों को छोड़ देते हैं, बाकी ये तीन चार बड़े। हम मैं अगर आप बोलूं कि इसका एरिया क्या होगा, इट इज वेरी इजी। अगर रेडियस दिया हुआ हो, यू नो द एरिया ऑफ द सर्कल, उसका 1/4 होगा। तो सारे 1/4 ऐड कर लिए, तो मतलब बड़े वाले का 1/4 कितना हुआ, उसके बाद 1/4 कितना हुआ, काफी आसान है। और हम बच्चों को जो प्रैक्टिस, कंस्ट्रक्शन प्रैक्टिस करवाते हैं सर्कल्स का, आप सोचिए हम वही बनाते हैं, मेक अ सर्कल ऑफ रेडियस 5 सेंटीमीटर, रेडियस वही सेम चीज ओवर एंड ओवर अगेन। बट ये देखिए, वही ये 1/4 ऑफ अ सर्कल बना रहा है बच्चा, बट कितना सुंदर एक डिजाइन बन गया। इट्स एन आर्ट वर्क। फॉर एग्जाम्पल आप ये देखिए, क्यूट है ना? लुक एट दैट ग्रीन टॉर्टॉइस, कितना क्यूट है। और ये क्या, किस चीज के बने हुए? सारे के सारे क्वाड्रेंट के बने हुए हैं। यस, दे आर सो क्यूट, रियली क्यूट। ये मैं बताऊं क्या है, ये एप्लीक के डिजाइन है।
एप्लीक लगाते हैं ना कपड़ों में डिजाइन, ये एप्लीक के डिजाइन में आपको मिल जाएंगे। हाँ, और इसमें आप देखिए, लाइक फॉर एग्जाम्पल, ये जो ऑरेंज वाला, इट इज लाइक अ हेजहॉग, जो ऑरेंज वाला फिगर है। अगर मैं एरिया पूछूं, द एरिया इज पाई आर स्क्वायर, इट इज अ सर्कल, क्योंकि चार क्वाड्रेंट है तो वो सर्कल ही होगा। पर एंड दिस इज नॉट अ क्वेश्चन फॉर प्राइमरी और मिडिल थिंग, दिस क्वेश्चन आई वुड आस्क सेकेंडरी क्लास चाइल्ड कि इसका एरिया तो पाई आर स्क्वायर समझ गई, इसका सर्कमफेरेंस क्या है? वो भी 2 पाई आर होगा या फर्क आएगा? एंड इज अ क्वेश्चन विच यू नीड टू थिंक अबाउट, आई मीन द चाइल्ड हैज टू थिंक अबाउट। आप इधर देखेंगे, देर आर क्वेश्चन, फॉर एग्जाम्पल, ये जो शार्क है, ये है, इसका एरिया एक सर्कल से कम है, क्योंकि आपको दिख रहा है 3 क्वाड्रेंट से बने हुए हैं। पर अगर आप इसका सर्कमफेरेंस निकालेंगे तो ये सर्कल से ज्यादा आ जाएगा, क्योंकि आप देखिए कितने सारे रेडियस ऐड हो जाएंगे, ये वाला ऐड हो जाएगा, ये वाला ऐड हो जाएगा, ये वाले, ये सारे जो अंदर वाले सर्कल के थे, ये बाहर से ऐड होना शुरू हो जाएगा। आई कांट सी द टाइम, सो डू टेल मी 1 सेकेंड। हाँ, सो वी हैव अबाउट 20 मिनट्स। ऑल राइट, फ्रैक्शन आर्ट। इस फिश को देखिए, क्या हम ऐसा एक क्वेश्चन देके बोल सकते हैं कि व्हाट इज द सम ऑफ दिस फिगर? आप देखिए, इसमें 1/12 है, 1/8 है, 1/4 है। लुक एट दैट बर्ड, 1/10, 1/10 का दिया हुआ है। एंड इसमें क्या हम ऐसे बना सकते हैं? ये देखिए, ये तो आपको देख के पता चल रहा होगा कि ये वाला एक बच्चे का बनाया हुआ है, डिफरेंट डिफरेंट उससे यूज किया है। व्हाट डू यू थिंक, इज इट पॉसिबल? यू वॉन्ट टू सी वार्ली पेंटिंग? आई एम सो सॉरी, मैंने वार्ली नहीं रखा इसमें, इसलिए बिकॉज मैंने सोचा वार्ली के बारे में तो सभी जानते हैं, और वो हमारा जो बुक है सीबीएसई का, आर्ट इंटीग्रेशन, उसमें इनफैक्ट मेरा ही लिखा हुआ है वार्ली पेंटिंग के ऊपर, जो मैथ्स में हम यूज कर सकते हैं। सो आई एम सो सॉरी, मैंने वार्ली रखा नहीं है इसमें, क्योंकि मैंने सोचा कुछ नया करते हैं, वार्ली वगैरह तो मतलब कॉन्स्टेंटली हम लोग यूज करते ही रहते हैं, सो दैट इज व्हाई आई पुट दिस। बट आगे अगर फिर भी कोई सेशन होता है तो मैं जरूर याद रखूंगी कि वार्ली रखने के लिए, राइट? सो एक्चुअली बेसिकली व्हाट आई वांटेड टू शो यू दैट हाउ वी कैन, डू यू अग्री दैट ऑल दिस कैन बी कंसिडर्ड एज आर्ट फॉर्म? ये जो फिश, बर्ड, ये सारी चीजें, या पिछले जो क्वाड्रेंट में हम लोगों ने देखा टॉर्टल्स या हेजहॉग, जो भी कुछ बना हुआ है फिगर्स, डू यू अग्री दैट दे आर आर्ट? या डू यू अग्री दैट दे आर ऑल्सो मैथमेटिक्स? वी आर यूजिंग ऑल मैथमेटिकल शेप्स, ज्योमेट्रिकल शेप्स, या सो वी हैव कंबाइंड बोथ ऑफ देम, यू नो, एंड मेड इट। एंड डू यू थिंक ये जो कॉम्बिनेशन हमने किया, विल चिल्ड्रन, रादर देन गिविंग देम जस्ट अ क्वेश्चन कि ऐड 1/4 प्लस 1/4 प्लस 1/4 प्लस 1/8 प्लस 1/8, लंबा ना देके अगर हम एक ये फिगर दे दे एंड से इसका वैल्यू निकालो, डू यू थिंक दैट चिल्ड्रन विल फाइंड दिस इंटरेस्टिंग? व्हाट डू यू फील? एंड अगेन एज आई सेड, कैन यू फ्लिप द थिंग एंड आस्क देम, जैसे आपने 2-3 ऐसे दिखा दिए, हाँ, कि आप अपने डिजाइन बनाइए, और चाहे वो कुछ भी डिजाइन हो, बच्चे हैं, मतलब करने दीजिए, लेट देयर क्रिएटिव जूसेस, मतलब कोई फैंटास्टिक कुछ बनाने की जरूरत नहीं है, आप अपना डिजाइन बनाइए और आप बताइए, ऐसे आप शेप्स आप बता दीजिए,
ये आप यूज कर सकते हैं, जैसे इधर 1/12 है, 1/4 है, या जो भी उसका आपके फिगर का टोटल क्या है। या आप होमवर्क बना के लाइए घर से, एंड एज आई सेड नेक्स्ट डे यू एक्सचेंज, यू नो, एक दूसरे का वो बनाएंगे और वो टोटल आपका फ्रैक्शन एडिशन हो गया ना। As I said, get creative. So, get creative कैसे? अब देखिए, अगर आपको वो लगता है फिगर्स बहुत ज्यादा, मतलब थोड़े ज्यादा बड़े बच्चों के लिए है, अगर आपको ऐसा लगता है, ये आप देखिए, दीज आर 10x10 ग्रिड। ओके, आप देखेंगे, पहले फर्स्ट थिंग आप बताइए, आपको ये सुंदर लग रहे हैं देखते में? अब इससे हम क्या कर सकते हैं? क्या हम इसमें ऐसे पूछ सकते हैं कि इसको, हाउ मेनी ऑफ यू आर अवेयर ऑफ, लेट मी ऑल्सो राइट इट डाउन फॉर यू, कि यू नो व्हाट इज FDP चार्ट? FDP टेबल। FDP वेरी सिंपल, फ्रैक्शन डेसिमल परसेंटेज। ऑल राइट, फ्रैक्शन डेसिमल परसेंटेज का जो टेबल होता है, क्योंकि बच्चे बहुत इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर जैसे मान लीजिए हमने ये वाला फिगर दे दिया, ऑल राइट, और बोला कि इसमें व्हाट आर द परसेंटेज ऑफ द वेरियस कलर्स, और इसको टेबल में फ्रैक्शन के हिसाब से लिखो, इट्स 10x10 मतलब 100 है, इसको आप फ्रैक्शन के हिसाब से लिखो, डेसिमल के हिसाब से लिखो, परसेंटेज के हिसाब से लिखो। ओके, सो ऐसे आपने चार दे दिए, ऑल राइट, जो बच्चों ने निकाल के आपको वो टेबल बना के दे दिया। उसके बाद द नेक्स्ट स्टेप, एज आई सेड, दैट गेट क्रिएटिव, टेल द चिल्ड्रन, मेक योर ओन डिजाइन, टेक अ 10x10। इनफैक्ट मैं बोलूंगी 10x10 तो बहुत इजी है परसेंटेज के लिए। अगर आपको लगता है कि इसको थोड़ा सा मैं टफ बनाना चाहते हैं, आप क्या कीजिए, 6x6 ग्रिड दे दीजिए। छोटा भी है पर उसमें फ्रैक्शन निकालना, से 5 out of 100 या 25 out of 100, वो फटाफट फ्रैक्शन निकल जाता है। बट इफ इट्स से 9 out of, और से 13 out of 36, वो बच्चे को गिन के वो सोचना पड़ेगा, राइट? सो वो आपके ऊपर है, आप उसको कैसे करना चाहते हैं। सेम थिंग, अब देखिए, आप ऐसे बना के दे सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा बच्चों को बनाना, डिजाइन वैसे आप ध्यान से देखे तो उनको अगर दिखा दे वो बना सकेंगे, पर ना भी हो तो आप उनको ऐसे वर्कशीट में जैसे बना के ये दे दिया, और उनको कहिए कि अपने तरीके से ये कलर करें। पर क्या काम है, जो भी ये कलर करते हैं उसका उनको, या आप बोल सकती, जैसे मान लीजिए कल किस कलर का कितना एरिया है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ध्यान से देखें, ये जो स्टार है, इट इज सोलली मेड ऑफ ट्रेपीजियम्स, टू काइंड ऑफ ट्रेपीजियम, चार चार आठ ट्रेपीजियम है, छोटे वाले और बड़े वाले। अगर बच्चे को ना भी आता है ट्रेपीजियम का फॉर्मूला, इन द सेंस आई एम सेइंग कि ट्रेपीजियम का फॉर्मूला हम क्लास 8 में जाके पढ़ाते हैं, कोई बात नहीं, ग्राफ पेपर से जैसे आपने दूसरा वो फिश का निकाला था, इसका भी एरिया निकल सकता है। अब बच्चे को बोलिए आप अपने मर्जी से कलर कीजिए, ठीक है, 8ों के 8 अलग कलर कीजिए, या ये, अब आप बताइए कि कौन से कलर का कितना एरिया है। सेम विद दैट फ्लावर, दैट रोज, डूएबल, यस और नो? व्हाट आई एम सेइंग, आई डोंट वांट टू वेस्ट योर टाइम। अगर आपको लगता है कि इससे आपको हेल्प हुआ है, हाँ हम ऐसा कर सकते हैं, हमारे बच्चे ये कर सकते हैं, वो एंजॉय करेंगे, तभी ये वर्कशॉप का कोई मीनिंग बनता है, वेबिनार का मीनिंग बनता है। नहीं तो देखिए, आप लोग यू नो, यू आर सो वेरी बिजी,
सारा दिन पढ़ाने के बाद अभी आप ये टाइम निकाल के ये कर रहे हैं, आपको तो कोई काम आना चाहिए ना, एज लॉन्ग एज इट इज समथिंग यूजफुल फॉर यू। हाँ, शेडिंग करके भी एरिया निकाल, सी ऑलरेडी यू आर गेटिंग सो क्रिएटिव। आप सोचिए अगर आपको ये सामने पेज में बना बना मिल जाता, आप आई एम श्योर आप लोग भी बच्चों के जैसे कलरिंग शुरू कर देते, है कि नहीं? सच बताइए, करते हैं आप कलरिंग? अभिषेक सर एक स्माइली से यस कर रहे हैं, यस ओके। सो अल्टीमेटली दिस इज व्हाट आई हैव टू से टू ऑल ऑफ यू, यू आर ऑल माय कोलीग्स माय पीयर्स, दैट हम लोग ना इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस की बात करते हैं। इंटेलिजेंस बहुत किस्म के होते हैं, सो इंस्टेड ऑफ सर्चिंग फॉर इंटेलिजेंस इन स्टूडेंट्स, हम अगर बच्चों में इंटरेस्ट ढूंढे कि कैसे उनको इंटरेस्ट करवाया जाए, तो डोंट यू थिंक ये हमारे जो क्लासरूम वुड बिकम यू नो रिसर्च लैब्स एंड आर्ट स्टूडियोज, आपको क्या लगता है? Yeah, so I'm glad you think so. I have with this, I finish my session. I hope it will be, you know. So I'll stop unless you want me to go to. You want me to repeat any slide? आपको फिर से देखता हूँ. Otherwise, I'll stop sharing. Thank you so much. Thank you. I always enjoy, you know, doing webinar with you people, Patna Sahodaya. In fact, मुझे लगता है काश कभी ऐसा होता कि you know we could meet face to face या something, क्योंकि naturally one जब आमने सामने होता है not virtually उसका एक अलग ही energy होता है. We all know that COVID के सालों में जब हम online teaching करते थे और क्लास जितने भी शैतान, आई एम श्योर एक डेढ़ साल दो साल ऑनलाइन पढ़ाने के बाद आप लोग यू आर डाइंग टू सी योर चिल्ड्रन की भाई नहीं, जितने भी शैतान हो बट फिर भी उन बच्चों को क्लासेस में चाहिए. सो एनी वे थैंक यू सो मच, आई विल स्टॉप शेयरिंग माई स्क्रीन नाउ. If you have anything else to ask, you can put it in the chat box. मेरे आंखें बंद क्यों आ रहे थे? अच्छा. All right, now I can see the chat very clearly because when it is you know the screen is on, I can't see. Thank you all so much. Any suggestion जो आपको लगता है, जैसे किसी ने बोला बार्ली देखना था, anything that you have or any question you'd like to ask? I mean we still have 5 minutes, so anybody any question? Thank you all. It is so wonderful, you know. आप लोग, I wish, you know, because I think maybe because of number of participants, you are all muted. But I wish, you know, I could speak with you. That would be so nice. But चलो, maybe sometime. So, PSSC, should we end the session here? Anybody from Patna Sahodaya here? Thank you all. It is so nice to you to read all these. Thank you, thank you. So I think there are
No questions, so I will in that case sign off. So goodbye all of you. Hope to meet you soon again. Take care. Stay happy. Stay healthy. Thank you and goodbye.